बारिश की बूंदें चेहरे पे आके गिरते ही पंखुड़ी अपने ख्यालों की दुनिया से बाहर आ गई। सामने सीढ़ियों पे बैठे दो लड़का लड़की को बारिश में भागते हुए देखकर उसने एक गहरी सांस छोड़ी। गहरे लहरों के साथ बहने वाली गंगा को एक बार देखकर वो अपने घर की तरफ रवाना हो गई। बारिश अभी थोड़ी कम हो गई है। पंखुड़ी अपने भीगे चेहरे को रुमाल से पोंछने लगी। वो एक झोपड़ी के नीचे खड़ी थी बरसात से बचने के लिए। कुछ देर बाद पॉकेट से ईयरफोन निकाल के वो गाना सुनने लगी। रास्ते से गुजरने वाले लोग उसे ही देख रहे हैं समझते ही उसने अपने आंखों से बहते हुए आंसुओं को जल्दी से पोंछ लिया। उसे होश ही नहीं था कि कब उसके दिल की दर्द बरसात में आंसू बनके उसकी आंखों से भी बहने लगे थे। उसने सोचा नहीं था कि इतने दिनों बाद वो फिर से उसे देख पाएगी। उस इंसान को देखकर उसके दिल में एक पल के लिए खुशियां छा गई। दूसरे पल ही अतीत के वो पुराने जख्म भी ताजा हो गए। अभी तक पंखुड़ी के उसे देखते देखते ही वो बहुत दूर चला गया था। कोचीन में पहली बार मिली थी उससे पंखुड़ी। पहली बार देखते ही पंखुड़ी को वो भाग गया था। धीरे धीरे बातें शुरू हुई, फिर बातें बढ़ती रही। उसकी बातें सुन के पंखुड़ी को लगता था शायद उसे भी पंखुड़ी से प्यार हो रहा है। धीरे धीरे पहली नजर वाला पंखुड़ी का वो प्यार कब इतना गहरा हो गया पंखुड़ी को वो समझ ही नहीं आया। सिर्फ एक खामी रह गई। पंखुड़ी अपने इस एक तरफा प्यार को दो तरफा समझने की भूल कर बैठी, लेकिन समय ने ये गलतफहमी भी दूर कर दी। अचानक से पंखुड़ी के प्रति उसका बर्ताव बदलने लगा। खुद को उसके परेशानी की वजह बनते हुए देखकर पंखुड़ी ने खुद को समेट लिया। बारिश अभी पूरी तरीके से रुक चुकी है। घर जाकर कमरे की लाइट्स ऑफ करके बिस्तर पे लेटते ही खामोशी में पंखुड़ी की आंखों से आंसू बहने लगते हैं। याद आने लगे उसके साथ बिताए हुए वो खूबसूरत पल। साथ ही में याद आए बहुतों ने कहा था उससे दूर रहने के लिए, लेकिन सबकी बातें अनसुना करके वो दिल दे बैठी उसे। बिस्तर पे पड़े वो ईयरफोन्स कान में डालते ही फिर से वो गाना बज उठा।